देखिए ये पूरा कनेक्ट हो गया है और इसको मैंने पावर सप्लाई दे दिया है। सामने ये डिस्प्ले स्क्रीन है, ठीक है। ये माउस कनेक्ट है, ये डिस्प्ले केबल है और ये लैन केबल कनेक्ट है, ठीक है। ये ऑन किया है मैंने। देखिए ये ऑन हुआ है PVR, ये मैंने लैन से कनेक्ट कर दिया है और ये HDMI है और ये माउस है और ये पावर पॉइंट। इसका डिस्प्ले टीवी पे है। देखिए ये हमारा स्क्रीन ऑन हो गया है और ये पासवर्ड मांग रहा है। अभी फ़िलहाल मैं टेम्परेरी अपना पासवर्ड डाल देता हूँ, तब तक के लिए मैं थोड़ा सा ऑफ कर देता हूँ क्योंकि दूसरे का है ये। देखिए मैंने पासवर्ड इनपुट कर दिया है। बाकी कैमरा एक्टिवेशन पासवर्ड पूछ रहा है, जो उसमें ये ऑप्शन नीचे सेलेक्ट कर लिए, यूज़ द डिवाइस पासवर्ड। बाकी देखिए किसी को ख्याल हो ना हो, लेकिन निक विज़न को उसने लिख दिया, प्लीज़ रिस्पेक्ट अदर पीपल्स प्राइवेसी एंड राइट व्हेन यूजिंग प्रोडक्ट्स, ठीक है। इसमें देखिए पासवर्ड जो ये है रीसेटिंग मोड, देखिए इसने 3 दिया है। एक ईमेल मोड है, जो कि आप अपना ईमेल आईडी डालिए, जब भूलेंगे पासवर्ड तो आपके ईमेल आईडी पे OTP भेजेगा। दूसरा हिक कनेक्ट है। हिक कनेक्ट जो है इसकी ऐप है जिस पे ऑनलाइन एक्सेस किया जाता है, आप उसके थ्रू भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। बाकी तीसरा अपना सबसे पुराना तरीका सिक्योरिटी क्वेश्चन। ये तीनों ऑप्शन आप लेके अपने NVR को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं अभी प्रिफर कर रहा हूँ इसमें ईमेल आईडी, ताकि कुछ होगा कम से कम ईमेल आईडी पे OTP चली जाएगी, उसके बाद हम पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। और चीज़ों को भूला जा सकता है, कनेक्ट प्रॉब्लम कर सकता है, लेकिन ईमेल आईडी जहाँ तक है मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट ऑप्शन होगी। देखिए ईमेल कॉन्फ़िगर कर दिया है मैंने और अब इसको अप्लाई करते हैं, ठीक है। कंट्री मोड ईमेल अप्लाई कर दिया है। अब ऑटो भी है, मैनुअल भी है। फ़िलहाल इसको एल कर देते हैं और 19 टाइमिंग भी सही दे रहा है। NTPC ऑनलाइन कर देते हैं, टाइमिंग वगैरह ले लिया करे। बाकी DHCP मैंने इनेबल कर दिया है, जहाँ पे भी लगेगा रिस्टार्ट करेंगे वो अपने आप ले लेगा। देखिए यहाँ इसने जो मेरे सिस्टम में DHCP मतलब जिस क्लास का IP एड्रेस चल रहा है, देखिए उसी क्लास का ये IP एड्रेस इसने मॉनिटर का ले लिया है, ठीक है। उसके बाद देखिए 2 TB की इसमें हार्ड डिस्क लगी हुई है, ठीक है। और फ़िलहाल कैमरे कुछ शो हो रहे हैं, इनको ऐड करेंगे जो भी यहाँ पे कैमरे लगे हुए हैं। ये हो गया। अब इसके बाद लास्ट में हिक कनेक्ट, इसको भी कर लेते हैं। मेरे पे हिक कनेक्ट है तो मैं फ़िलहाल अभी टेम्परेरी इसको अपने मोबाइल पे मैं कॉन्फ़िगर करूँगा QR कोड से, क्योंकि ये हिक कनेक्ट है और हिक कनेक्ट मैं ओपन कर रहा हूँ और एक नया कनेक्शन बनाते हैं इसको एक्सेस करने के लिए। बाकी डिपेंड करता है भाई अपने शहर के इंटरनेट स्पीड पे, कितना तेज़ चलेगा कितना स्लो चलेगा, ये सब तो हमारा इंटरनेट सेवा ही बता पाएगी। ये सब कुछ करके देखिए नीचे मैंने टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट कर लिया, क्योंकि इसके अलावा कोई रास्ता है नहीं। बाकी इसको हम बाद में भी स्कैन कर सकते हैं, ठीक है। अभी फ़िलहाल जैसे ये BSNL सेवाएं हैं इसमें, तो आप जान रहे हैं कब खुलेगा पता नहीं, तो फ़िलहाल अभी हम आगे बढ़ते हैं। वैसे हो गया कह रहा है इसमें फ़िलहाल
लॉगिन आईडी बनानी पड़ेगी। मैं अपना लॉगिन आईडी जो मेरा है मैं उसी से इसको लॉगिन कर लेता हूँ। अगर ले लेगा तो ठीक है, क्योंकि मुझे याद है मैं ईमेल आईडी से लॉगिन करता हूँ। उसका नहीं लिया, मैं कहाँ ही परेशान कर रहा है। फिलहाल एक चीज़ मैं सोच रहा हूँ, इसमें मैं डायरेक्ट स्कैन मैं करके QR कोड देखिए ईमेल आईडी यहाँ पे तो मैं गलती कर रहा था, लेकिन फ़ोन पे सिलेक्ट किया मैंने, ईमेल आईडी नहीं किया था। अब ये लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। इसमें जो आपने लॉगिन आईडी वगैरह क्रिएट की हो वो कर लीजिएगा। बाकी अगर आप मेरा पासवर्ड देख लिए हो तो देख भी लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। Failed to recognize यार QR कोड है तो QR ही रीड करेगा। फिलहाल ओके करते हैं, आगे बढ़ते हैं। लग रहा है अभी कुछ ऑनलाइन में प्रॉब्लम है, फिलहाल देखते हैं इसको। इसके लिए डाउनलोड रिवीजन ऐप ऑन डिवाइस। फिलहाल ये कुछ करने को कह रहा है, देख लेते हैं करके। मैंने स्कैन किया, ये ऐप आया। इनपुट रिवीजन सर्विस 8 से 16। इसमें देखिए ये कोड दे रहा है, मैं कोड डाल के इसको देखता हूँ, स्कैन करता हूँ। मतलब स्कैन हो चुका है। लिया तो यही है वेरिफिकेशन पे दोनों। हम इसको यस करते हैं। बाकी देखिए 16 का 16 आ गया है। ये हमारा फर्स्ट टाइम ये स्क्रीन आई है। अब इसमें एक दो कैमरे यहाँ कनेक्ट करते हैं जो कि ऑलरेडी चल रहे हैं। ले नहीं रहा है फिलहाल। पासवर्ड डालना है, आप तब तक मुझको देख लीजिए। इसमें ये कैमरे पे सिलेक्ट कर रहे हैं और उसके बाद जो NVR का पासवर्ड है उसको इनपुट कर रहे हैं और उसके बाद ओके कर दे रहे हैं। और कैमरा देखिए ये आ गया है, क्योंकि ये कैमरा ये शॉप का आ गया है। ठीक है, अभी यहीं पे रुकते हैं, फिर बाकी आपको दिखाते हैं। बाकी क्योंकि ये दूसरा कैमरा भी आ गया है, एक और है, मुझे तीसरा कैमरा ले आना है। ये तीसरा दिख रहा है, देखते हैं इसमें भी शायद पासवर्ड या एक ऑप्शन ये यूज़ कैमरा एक्टिवेशन, या पासवर्ड डालिए या यूज़ कैमरा एक्टिवेशन, दोनों ऑप्शन है।
उससे ही लेके देख लेते हैं। नो नेटवर्क वीडियो, ठीक है। देखिए ये आ गया। 3 कैमरे हैं तो इसको हम विंडो को फिलहाल अभी 2x2 कर लेते हैं, बाकी अभी हटा देते हैं। कहीं और चला गया क्या? ये आ रहा है, ठीक है। देखिए जी, बताइए वाइट चार्ट, वाइट चार्ट डॉल तो है, लेकिन आपको तो चार्ट पेपर लेना है ना। ठीक है। देखिए ये कैमरे वगैरह हो गए। क्या चीज़? 7 रुपये। बाकी इसके अंदर मेनू में जाके देखिए और सारे ऑप्शन हैं। उसमें जितना ये सॉफ्टवेयर चेंज है, जो मेरे पास NVR है उससे और इसमें फ़र्क है काफ़ी, क्योंकि ये बहुत हाईटेक NVR है। जो मेरे पास है वो इतना नहीं है। बाकी देखिए नेटवर्क में इसने ले रखा हुआ है DDNS, नहीं TCP/IP पे मैं चला रहा हूँ, तो TCP/IP देखिए इसने DHCP से ये 43 की सीरीज़ यहाँ चल रही है, तो इसने ले लिया है। बाकी DDNS कॉन्फ़िगर नहीं है, ना NAT है, ना NTP, ठीक है। बाकी देखिए ये बैकअप के लिए है। इनको रबर दे दीजिए 3 का, चेंज नहीं है, ठीक है। देखिए वीडियो है ये सारी कुछ सेटिंग है। अब जितना इसमें लगे रहेंगे उतना सीखते जाएंगे, क्योंकि ये कैमरे वगैरह कनेक्ट हैं, इस तरह से कैमरे बढ़ते जाएंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं। आप इसमें अगर कुछ और जानना चाहते हैं तो बताइएगा। बाकी मोशन डिटेक्शन और ये सारा कुछ इधर भी है। यहाँ से देखिए ये रीस्टार्ट है। यहाँ से इसमें एक चीज़ मुझे ढूंढना है, वो है प्लेटफॉर्म एक्सेस। देखिए ये आ गया। देखिए ये कनेक्ट है, इनेबल है, और ये हमारा देखिए NVR ऑनलाइन है, ठीक है। इसको ही कनेक्ट पे और कुछ नया एक ऐप आ गया, देखिए ISUP। यही कनेक्ट पे करेंगे, ये ऑनलाइन है। अब इसको खाली हमें वेरीफाई करा के इसको ऑनलाइन करना है, वो मैं आपको दिखाऊंगा कैसे होगा नेक्स्ट वीडियो में।